देखो मौसम कैसे हो रहा है। सुबह सुबह तूफान के साथ काले बादल आ गए और मैं आया हूँ अपने नंदू महाराज को खाना देने और फ्लूटिंगो ऊपर से देख रहा है। बारिश भी आने लगी है, लेकिन अपनी सेना को खाना खिलाना इज वेरी इंपॉर्टेंट। और कांता भाई अभी भी ऊपर से भौंक रही है। फिर दोपहर में मौसम साफ हो जाता है तो देखो ये मंकी गुस्से में लग रहा है। देखो ऐसे फेस बना रहा है जैसे लोग गुस्से में बनाते हैं। और ना मैं अपने इस रूम के गेट खुले रखता हूँ, क्या पता हेलीकॉप्टर लौट कर वापिस आ जाए। फिर मुझे दूर ऐसे लगा जैसे हेलीकॉप्टर हो, तो मैं और प्लूटो रेस लगाकर वहाँ जाते हैं। लेकिन पास जाकर देखता हूँ कि हेलीकॉप्टर नहीं है, ये तो हेलीकॉप्टर के ताऊ जी के लड़के हैं। फिर देखता हूँ कि प्लूटिंगो भैया ने नए जूते पहन लिए हैं। फिर इसके जूते साफ करके इसको घर लेकर आता हूँ। फिर शाम को छोटा डॉन और डांसर बॉय से मिलता हूँ, मुझे देखकर बहुत खुश होते हैं। फिर मैं चिली से भी मिलता हूँ। फिर सभी की पेट पूजा करा के मैं और प्लूटो घूमने जाते